तो आपने मेरे दोनों बच्चों को कफ कोल्ड बहुत रिपीटेडली होता है। तो बच्चों पे कैसे, जैसे मतलब आपने बोला कि एक्सप्रेशन का है, तो माय डॉटर इज 10 year old एंड आई नो शी इज नॉट मच एक्सप्रेसिव। तो उनको हम कैसे करवा सकते हैं? और आई शुड अप्लाई ऑन मी एंड वाइब्रेशन विल गो टू देम, आई डोंट नो। अभी आप भी जवाब दे रहे हैं। आई एम लाफिंग बिकॉज मैं मत गाय मेरी कि इतना बोलने के बाद अभी अभी मैं फिर भी आपको समझाता हूँ। देखो, उनके पास खांसी है और जुकाम है, राइट? बार बार आता है। अभी हाँ। आपके अंदर में उनके बारे में क्या विचार आता है या क्या फीलिंग आता है? तो खुश रहते हैं या वरी रहते हैं? चिंता पहले मैं रहते? बहुत वरी खुश रहते होती हैं थी। या चिंता रहते? नहीं, अब चिंता नहीं रहती है कि हुआ है तो मेडिसिन लेना है एंड इट विल गो ऑफ। अब कौन सा ऐसा मेडिसिन? एटीट्यूड कौन रहता सा है। मेडिसिन? कौन सा? अभी मैं होम्योपैथिक लेती हूँ। होम्योपैथी देते हैं तो ठीक है। ओके। तो और लेकिन एलोपैथी तो 3 साल हो गए, घर में ठीक एक है, भी यूज नहीं किया। ठीक है, होम्योपैथी दो। लेकिन होम्योपैथी के साथ आप कभी कभी उनको 2 दिन होम्योपैथी भी नहीं दो। अगर मैं हाँ, वो आपके भी पास हाँ। मैं आपके जगह में होता हूँ, मैं खांसी जुकाम के लिए नहीं करता। मैं क्या करता, मैं आपको बोलता हूँ। हाँ, और मैंने अक्सर हम्म। बहुत टाइम किया है। ओके, मैं उनको बोलता नहीं, उस टाइम मुझे ये नहीं मालूम था, लेकिन अगर अगर होता है तो मैं बोलता हूँ कि जब ये है तो मैं उनको पूछता हूँ कि आपके दिमाग में बहुत कुछ चल रहा है, तो उनको वही ज्ञान देता हूँ जो मैं आपको देता हूँ। फिर उनको बोलता हूँ कि आपके ये चल रहा है, तो आप ये 4 मंत्र के साथ उसके साथ रहो। और आपके अंदर में जो स्ट्रेस है, आप भी ईश्वर को, भगवान को, आसमान को छोड़ दीजिए। आप भी आसमान आसमान को नहीं समझेंगे। आसमान क्यों हमने चुना है? लाइक इन मीनल्स के शी टेल्स कैंडल, यू कैन यूज एनी ऑफ द 5 थिंग्स, और यू कैन यूज इवन द ट्री और एनी ऑफ द नेचर, पत्थर, वट एवर। हम भगवान को क्यों न मानते हैं? सेम चीज आप उनको बोलो, आकाश को, पंछी को छोड़ दीजिए, बर्ड लैंग्वेज, पंछी को छोड़ दीजिए या आकाश को छोड़ दीजिए। तो वो देखेंगे, जब उनको रिजल्ट मिलता है ना 1-2 दिन में, तो आपको नेक्स्ट टाइम कुछ कहने का जरूरत नहीं। इसके लिए आप पूछो कि आप के अंदर में क्या एक्सप्रेशन आप नहीं कर रहे हैं। व्हाट आर यू, कि आप एक्सप्रेशन नहीं कर रहे हैं, अंदर क्या दबा के रखो। तो उनको ये करो। अच्छा, वो गाली देना है दे दो, गुस्सा करना है दे दो। ये तो आप उनको बहुत मजा आएगा इसको, तो उनसे ये करवाओ। और देखो, जब रिजल्ट मिलता है तो नेक्स्ट टाइम वो खुद ब खुद करेंगे और आपका खांसी जुकाम बहुत कम हो जाएगा उनके अंदर में। तो ये कतारसिस, पासीटोन, आसमान को छोड़ दीजिए, ये जो जितने भी हैं, हम बोलते हैं कि इमोशन पहले छोड़ो और फिर उसको अपने आप आपका अंदर में जो ब्लॉक्स है वो निकलते जाएगा।